Good morning students. Today we are just going to start lesson number 9, which is on page number 29. So kindly open your books over page number 29, and we are going to discuss about the nouns. In those we are going to know about what is a male noun and what is a female noun. So children, now till now we are just learning nouns, isn't it? Hum nouns pehle, what are nouns, we came to know about that. After that, which is a common noun and what is a proper noun, we came about that too. And after that we just learned about what is a singular noun and what is a plural noun. So in nouns, what are nouns? Nouns are nothing but naming words, names of persons, animals, places, things. So in names of persons and animals, there may be male and female also, hai na? Male bhi ho sakta hai koi bhi noun, ya female bhi ho sakta hai. So we are just now going to know about the differentiation between these male and female nouns. So our chapter is nouns, male or female. Let us read about Tina and Tarun. So children, here we can see a girl named Tina. A girl named Tina. We can see a girl. See here in the picture, she is Tina. Who is Tina? Yes, Tina is a girl. With the name itself, we can say that yes. Who is Tina? Tina is a girl. वो एक girl है and she is Tarun's sister. हमको पता है she is a pronoun है. Girl की जगह female की जगह हम she use करते हैं, है ना? She is Tarun's sister. वो Tarun की बहन है. She is Mr. Verma's daughter. वो कौन है? Mr. Verma जी की daughter है. D-A-U-G-H-T-R. Daughter मतलब बेटी. So, Tina के बारे में क्या क्या लिखा हुआ है मैंने जो underline किया, ये सब आप अच्छा से focus करिए. Tina is a girl. Tina. The name itself indicates that she is a girl. Girl. Next, she is Tarun's sister. वो कौन है? तरुण की sister है. She is Mr. Verma's daughter. अगर उसके father की बात करें तो कैसा बोलेंगे ये? Whose daughter is she? She is Mr. Verma जी की बेटी है ये. ठीक है? So this is all about Tina. Tina के बारे में हमने पढ़ लिया. Now see the words. Girl, sister and daughter. ये सब क्या है? Girl मतलब किसी का नाम है, कोई girl का. Sister किसी का बहन, वो भी एक naming word. Daughter किसी की बेटी, वो भी एक naming word है. So here the words girl, sister and daughter, all these are nouns. ये सब क्या है बेटा? ये सब nouns है. फिर nouns है, they are said to be of the female group. इन सबको हम किस group में group किया था? They are all said to be of female group. ये सब female में आते हैं. कैसा? जैसा हमको पता है, girl मतलब she is female, sister she is female, daughter किसी की बेटी भी female है. तो gender, आपको gender के बारे में बताती हूँ मैं. Gender एक ऐसा चीज़ है जो male और female की differentiation हमको बताते हैं. सो जेंडर, व्हाट डू यू मीन बाय नाउंस? जेंडर, अभी हम नाउंस की जेंडर के बारे में बात कर रहे हैं. जेंडर मींस वो किस ग्रुप में जाएगा. नाउंस में मेल नाउंस भी होते हैं, फीमेल नाउंस भी होते हैं. सो मेल नाउंस को सबको अलग ग्रुप करके हम मेल नाउंस किया, उनको मेल ग्रुप कहा जाता है. एंड फीमेल नाउंस को एक सेपरेट ग्रुप में रखेंगे और उनको फीमेल ग्रुप में रखा गया, जिसको फीमेल नाउंस बोलते हैं बेटा. इज इट ओके? सो ऑल दोस which come under male group are known as male nouns and which come under female group are known as female nouns. So gender क्या होता है? कोई भी noun, whether it is a male or female, it will just explain us, it just differentiates what the noun is. वो noun क्या है? To differentiate male and female nouns, हम क्या use करेंगे? Gender use करते हैं. जैसा हिंदी में भी आप जब पढ़ते हो grammar में लिंग, जेंडर मीन्स लिंग जो पढ़ते हो, स्त्रीलिंग होते हैं, पुल्लिंग होते हैं. जो सारे स्त्री ग्रुप की होते हैं वो सब स्त्रीलिंग होते हैं. विच आर अबाउट मेल, दे आर पुल्लिंग है. इज इट ओके चिल्ड्रन? सो आपको नाउंस की जेंडर के बारे में, जैसा हम पहले नाउंस क्या है वी केम टू नो अबाउट दैट. आफ्टर दैट वॉट इज कॉमन एंड प्रॉपर नाउंस. आफ्टर दैट वॉट इज अ सिंगुलर नाउन एंड प्लूरल नाउन. कंप्लीट नाउंस के बारे में हम लर्न कर रहे हैं. सो टुडे वी आर जस्ट गोइंग टू लर्न अबाउट द जेंडर ऑफ द नाउन.
नाउन, नाउन किस लिंग में आ रही है, वेदर इट इज अ मेल नाउन और फीमेल नाउन. सो हियर गर्ल, सिस्टर, डॉटर, ऑल दीज वर्ड्स कम अंडर विच ग्रुप चिल्ड्रेन? यस, दे ऑल विल कम अंडर फीमेल ग्रुप्स, हेंस दे आर कॉल्ड फीमेल नाउन्स. ये सब क्या नाउन्स होते हैं? फीमेल नाउन्स. सो वी हैव लर्नड अबाउट टीना, लेट अस नाउ सी अबाउट तारुण. Tarun is a boy. Yes, Tarun is a name of a boy. He is Tina's brother. Tina ki bhai hai ye. He is Mr. Verma's son. Ye Verma ji ka beta hai. Aisa nahi hai. Agar kisi ka bhi parents ki agar bacche hain, parents ki jo bhi children hote hain, if it is a boy, what we'll call them? A boy ko kya bolte hain? Son. S-O-N. Son means beta. Ladki ho to? गर्ल हो तो डॉटर बोलते हैं. डॉटर मतलब बेटी, है ना. या बेटा और बेटी दोनों को ही सन या डॉटर ऐसे बुलाए तो अपन को डिफ्रेंसिएशन पता कैसा पता चलेगा. दैट्स वाई मेल नाउन्स का अलग नेम दिया हुआ है, फीमेल नाउन्स का अलग नेम दिया हुआ है. सो हियर वी कैन सी सम नाउन्स. से चिल्ड्रन, व्हाट आर द नाउन्स? बॉय, बॉय मतलब किसी का नाम है. कॉमन नाउन ब्रदर, एस इट इज़ ए कॉमन नाउन. सन, इट इज़ ए कॉमन नाउन. किसी का भी बेटा को सन ही बोलेंगे. अगर स्पेशली इफ़ वी आर टॉकिंग अबाउट मिस्टर वर्मा सन, ही इज़ तरुण. सो तरुण इधर प्रॉपर नाउन हो जाएगा. इज इट ओके चिल्ड्रेन? सो द वर्ड्स बॉय, ब्रदर एंड सन आर नाउन्स. सो ये सब क्या है? नाउन्स. फिर भी नाउन्स ही है तो भी विच टाइप ऑफ नाउन्स दे आर, वेदर दे आर मेल और फीमेल, दे आर सेड टू बी ऑफ द मेल ग्रुप बिकॉज इन सब का मेल जेंडर है. ये दे ऑल कम अंडर मस्कुलिन जेंडर. सो दे आर कॉल्ड मेल नाउन्स विच कम अंडर मेल ग्रुप. सो चिल्ड्रन, होप ऑल ऑफ यू गॉट इट, इजंट इट? आपको समझ में आया ना? जैसा नाउन्स है तो नाउन्स में मेल अलग होते हैं या फीमेल अलग होते हैं, उनकी जेंडर अलग है. मेल नाउन और फीमेल नाउन की डिफ्रेंसिएशन करने के लिए हम ग्रामर में जेंडर को यूज़ करते हैं. सो लिंग के बारे में हम इस चैप्टर में लर्न करेंगे, मतलब विच ग्रुप ऑफ नाउन्स कम अंडर मेल ग्रुप एंड विच ग्रुप ऑफ नाउन्स कम अंडर फीमेल ग्रुप. वी आर जस्ट नाउ गोइंग टू लर्न मोर अबाउट दिस. द वर्ड्स here, see, we can see girl, sister, daughter, ये सब female group का है. boy, brother, son, ये सब male group का है. so जो जिस group का है उस nouns के बारे में हम कुछ exercises करेंगे. okay, now read what the first question given here. first exercise A, write F in the box beside nouns which belong to the female group. so children read the question carefully. write F. आपको नीचे एक पिक्चर दिया है और पिक्चर के साथ बिसाइड्स, जस्ट उसकी साइड में बिसाइड, बिसाइड नाउन्स, नाउन की साइड में एक छोटा सा बॉक्स भी दिया है. सो राइट इन द बॉक्स बिसाइड नाउन्स, नाउन्स की साइड में जो बॉक्स है उसमें आपको ये लिखना है. व्हाट यू हैव टू राइट? विच बिलोंग टू फीमेल ग्रुप. अगर वो नाउन फीमेल ग्रुप का है तो आप उस बॉक्स में एफ लिखिए. राइट एम इन द बॉक्स बिसाइड नाउन्स विच बिलोंग टू द मेल ग्रुप. इफ the noun given over there is a male noun, if it is a male noun, write M in the box provided over there. if it is a female noun, write it as F. so see the first one, father. father means which type of noun it is? is it male or female? हमें पता है papa, father is a male noun. so write M over there. next, grandmother. grandmother, dadi ji. so we are going to write it as female. F. girl, we know that it is a female noun. F. and queen, queen, rani. so it will be also a female noun. children, now just turn your page. see here, mother. mother also comes under female noun. and daughter, kisi ka beti hai to wo bhi female noun hai. boy, male. grandfather, male. son, S-O-N, son means किसी का बेटा है ये मेल. एंड किंग विल ऑल्सो बी अ मेल. इज इट ओके चिल्ड्रन? बहुत ईजी इजी थिंग्स है. जहाँ भी जो नाउन, अगर आपको जो पिक्चर में नाउन दिया गया वो नाउन अगर मेल हो तो एम लिखिए, फीमेल हो तो एफ लिखिए. दिस इज ऑल अबाउट फर्स्ट एक्सरसाइज. लेट अस मूव अहेड एंड स्टार्ट आर सेकेंड एक्सरसाइज, दैट इज एक्सरसाइज बी.
Underline the nouns with pink color if they belong to the female group. If the nouns, see here, some sentences are given below. In those sentences, if you come across a female noun, आप अगर कोई female noun अगर आपको दिख गई इसमें, तो उसको आपको पिंक कलर क्रेयॉन से अंडरलाइन करनी है. इज इट ओके चिल्ड्रन? आई हैव जस्ट यूज्ड अ सिंपल पेंसिल. मैं तो पेंसिल से कर दी थी. आई होप ऑल ऑफ यू हैव क्रेयॉन्स एट योर होम्स. यू कैन यूज दोज एंड यू कैन डू दिस एक्सरसाइज. इज इट ओके? Underline the nouns with pink color if they belong to female group. वैसे girls की favorite choice होती है pink. So if any female group of nouns are there in the sentences, just underline them with pink color and circle with blue color if they belong to the male group. अगर कोई male group की words nouns की across हुए आप, तो you just circle with blue color. So children, always read the question carefully. आपको हमेशा question बहुत अच्छे से follow करना पड़ता है. Question अच्छे से पढ़िए, सुनिए, समझिए, फिर करिए. Is it okay? Now, तो आपको करना क्या है, अंडरलाइन करना है फीमेल ग्रुप को पिंक कलर से एंड सर्कल करना है मेल ग्रुप को ब्लू कलर से. होप यू गॉट इट. ओके, सो लेट अस रीड द फर्स्ट सेंटेंस. माय अंकल केम टू मीट मी. माय अंकल, मेरे अंकल आए थे. सो अंकल किस ग्रुप ऑफ वर्ड है, वेदर इट कम्स इन अ मेल ग्रुप और फीमेल ग्रुप चिल्ड्रन? यस, वेरी गुड. अंकल इज अ मेल वर्ड. अंकल एक मेल वर्ड है. सो मेल नाउंस को हमको क्या करना है, सर्कल करना है. जस्ट सर्कल दैट. हिज सन प्लेस विथ मी, उनकी बेटा, वर्मा जी का बेटा या किसी और के बेटा मेरे साथ खेल रहे. हिज सन, सो सन मतलब बेटा. बेटा कम्स अंडर अ मेल नाउन, सो वी आर जस्ट गोइंग टू सर्कल दैट. थर्ड वन, माय ब्रदर इज वेरी नॉटी. यस, मेरा एक छोटा भाई है जो बहुत नॉटी है. होते ही हैं बच्चे नॉटी, है ना. सो माय ब्रदर इज वेरी नॉटी. सो हियर वी हैव टू सर्च द नाउन. पहले आपको सेंटेंस में नाउन क्या है, नेमिंग वर्ड क्या है, ये पता चलना है. एंड ऑलरेडी वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड अबाउट नाउन. सो यू कैन इजीली आइडेंटिफाई द नाउन इन दिस सेंटेंस. ब्रदर इज अ नेमिंग वर्ड. सो ब्रदर किस तरह के नाउन है, इज इट अ फीमेल ग्रुप, इज इट वेदर इट कम्स अंडर अ फीमेल ग्रुप और अ मेल ग्रुप, ये सोच के आपको सॉल्व करना है. सो ब्रदर इज अ वर्ड, इट इज अ नेमिंग वर्ड विच कम्स अंडर मेल ग्रुप. सो सर्कल दैट. शी इज माई सिस्टर. सिस्टर मीन्स बहन. सो वी आर जस्ट गोइंग टू सर्कल इट, क्योंकि फीमेल ग्रुप वाले सबको हमको सर्कल करना है. द मैन स्टैंडिंग देयर इज माई फादर. जो मैन उधर खड़े हैं ना, वो मेरे पापा जी हैं. सो वट यू आर गोइंग टू डू हियर, वी हैव टू मेल नाउन्स, दो है. एक तो मैन, मैन इज ऑलवेज मेल, एंड फादर, फादर इज ऑल्सो अ नाउन विच कम्स अंडर द मेल ग्रुप. सो circle both of these. His wife is my aunt. उनकी जो पत्नी है वो मेरी aunt है, वो मेरी आंटी है. So wife मतलब कोई भी लेडी ही हो सकती है. So we are just going to underline it because female nouns को हमको underline करनी है. In the same way aunt भी कौन होते हैं, female nouns. So underline that. A lady wants to speak to you. कोई औरत आए हुए हैं, उनको आपसे बात करनी है. A lady, है ना. So lady, L-A-D-Y, lady is a word. It is a female naming word, female noun. So we are just going to underline that. Sir, may I drink water? अगर teacher है आपके पास, sir हो तो सर विल कम अंडर मेल ग्रुप. अगर मैम है, शी विल कम अंडर फीमेल ग्रुप. सो सर कम्स अंडर अ मेल ग्रुप एंड वी आर जस्ट गोइंग टू सर्कल दैट. इज इट ओके चिल्ड्रेन? ओके, सो रीड टिल हियर एंड डू द एक्सरसाइजेस ए एंड बी इन योर बुक. ओके.